बहुत ही बेहतरीन नुस्खा लेके आया हूँ। आपकी किसी भी प्रकार की खांसी होगी इस नुस्खे से बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। ये नुस्खा किस प्रकार है दोस्तों, आप इसको नोट भी कर सकते हैं और जो वीडियो है इसको आप दोबारा भी देख सकते हैं। आपको 1 चम्मच लेना है वासा पत्र और 1 चम्मच लेना है अदरक का रस और 1 चम्मच लेना है शहद। इन तीनों को मिलाकर आप सुबह शाम ले सकते हैं। आप अगर बड़े हैं 18 साल से ऊपर हैं तो 1 चम्मच ले सकते हैं और आप 18 साल से कम हैं तो आधा आधा चम्मच आप इन तीनों को ले सकते हैं। अब दोस्तों प्रॉब्लम ये होती है वासा पत्र तो आसानी से मिलता नहीं है, अदरक और शहद आसानी से मिल जाते हैं, तो ज़रूरी नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप अगर अदरक और शहद का रस भी अगर 1-1 चम्मच लेते हैं तो इससे भी आपको बहुत फ़ायदा देखने को मिलेगा और बहुत ही जल्दी आपको खांसी में आराम मिलेगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। थैंक यू।